अरे पानी बेटा, मुझे बहुत प्यास लग रही है, मैं पानी पी लेता हूँ। हाँ भाई, कोई रास्ते पे खाली बोतल पे मूत के चला गया तो तब भी पी लेना, कोई जानने की जरूरत नहीं है पानी कैसा है क्या क्यों है। बाबा का मतलब पानी पी लिया, मैं तेरी आत्मा अपने बस में कर लूंगा। आपके पापा की जान बचा लूंगा। मेरे एक हाथ में फूल है जिससे आपके पापा की जान बच जाएगी, और एक हाथ में दौलत है जिससे तुम जिंदगी भर राजा बन के जिएंगे। बोलो तुम्हें क्या चाहिए? फूल। ये बाबा नाले के पास क्यों बैठा है और ये आत्मा निकालने का तरीका थोड़ा कैजुअल है, और आत्मा के बदले सोना देना, इस तरह की नौटंकी बहुत करते हैं नाले के बाबा। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो